तो ये गब्बन है में जो दोनों अंदर करवाए दोनों गब्बन, ये वाला और वाला, ये दोनों ये और ये जो मैं अंदर करवाया हूँ। रेबद खम्मा गाड़ी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? राम राम। नहीं कैबन नहीं है। गाभन कौन सी बोले इसमें? ये वाली है ज्ञापन, ये वाली नहीं, एक ये और एक वो लाल वाली, दो ये ज्ञापन उसमें। ये तो अच्छी बकरी है। नहीं वो नहीं बोल रहे हैं, मतलब हम आपको सैंपल दिखाएंगे। हाँ, उसके कान को काट देते हैं क्या? कान को काट देते हैं। ये सैंपल है, ऐसा ही समझ। और ये जो खा रही है वो प्रेग्नेंट तो नहीं है? नहीं ये प्रेग्नेंट नहीं है।